वेलकम। अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज इस वीडियो एपिसोड क्लास में आप सबों का स्वागत है। अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज न सिर्फ स्कोरिंग है, बहुत कम समय में 100% एक्यूरेसी के साथ आप सॉल्व कर सकते हैं, बल्कि इसका इस्तेमाल दूसरे चैप्टर में भी होता है। फाइंड सिंपल इंटरेस्ट अप्रॉक्सीमेटली, फाइंड प्रॉफिट एंड और लॉस अप्रॉक्सीमेटली, etc। SBI PO के प्री का जो एग्जाम होने वाला है उसमें 5 क्वेश्चंस अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज के होंगे और वो 2 मिनट्स में 5 क्वेश्चंस बना सकते हैं और 35 क्वेश्चन में 5 क्वेश्चन सही 2 मिनट्स में बन जाए, इसका क्या महत्व होगा आप अनुमान लगा सकते हैं। आइए हम लोग देखेंगे, सॉल्व करेंगे। सवाल सिर्फ किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का नहीं है, सवाल हाउ टू सॉल्व का है। इसलिए मेथड्स को एक्सप्लेन करेंगे। अगर कोई काम किया जाना है तो वो क्यों और कैसे किया जाना है, इस संदर्भ में बात करेंगे, तभी आपको रियल में फायदा हो पाएगा। आइए, ये बात भी समझ में आनी चाहिए कि अप्रॉक्सीमेशन में नन ऑफ दिस नहीं होता। जो आंसर आएंगे वो दिए हुए संदर्भ में किसके क्लोजेस्ट हैं वो देना है। जो लिखा है वो नहीं है, उसके आसपास कुछ है नहीं। कहां तक और कितना अप्रॉक्सीमेशन किया जाना है ये तो आप लगातार वीडियो एपिसोड जो कि लगातार चल रहा है, काफी कुछ हो चुके हैं, उनसे आप सीख चुके हैं। फिर भी मैं यहां भी ऐसी बात कहूंगा करूंगा कि पहली बार देखने वाले व्यक्ति को भी ये साफ समझ में आएगा। एक एक करके सॉल्व करता हूं। क्वेश्चन यहां है, यहां सॉल्यूशन करता हूं। सॉल्यूशन फर्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए, 12 स्क्वायर रूट प्लस 48.94 इक्वल्स 492 प्लस 128.9। अगर किसी बुक का सवाल उठेगा तो उसमें लिखा रहेगा ये 49, ये 129, फिर उधर ले गए, ऐड किए, सब्ट्रैक्ट किए, डिवाइड किए। नहीं, विदाउट सिंप्लीफिकेशन अप्रॉक्सीमेशन का कोई अर्थ नहीं है। नहीं समझे? सुनिए कैसे करते हैं। ये क्या है? 49 है, ये तो सही है कि ये 49 है। ये क्या है? ये 29 है, ये भी सही है। तो 49 को उधर जाके 29 हटा दीजिए ना, बाकी बचेगा 20 को यहां से लेस कर दीजिएगा, 72, 572। नहीं समझे? सुनिए, यहां पर 49 था, यहां पर 492 था, यहां पर 129 था। हमने कहा 49 को उधर जाके लेस कर दीजिए। तो 49 को लेस कैसे करेंगे? तो बोले पहले 29 लेस कर दीजिए ना, और फिर 20 लेस करना है तो 20 यहां से लेस कर दीजिए ना। 572 बचा कि नहीं? 572 बचा कि नहीं? इसके बाद जो हम लोग करने वाले हैं, थोड़ा ध्यान दीजिए। स्क्वायर रूट इज इक्वल टू डिवाइडेड बाय होगा ना 12 इक्वल है। अगर ये स्क्वायर रूट नहीं होता तब तो हम लोग रफली डिवाइड कर देते हैं। स्क्वायर रूट होने का मतलब है यहां आके स्क्वायर होना, और स्क्वायर तो 50 और 51 का भी अलग अलग होता है। ये इतना अलग अलग होता है कि यदि हमने ध्यान नहीं रखा तो आंसर गलत हो जाएगा। इसको कैसे करेंगे? देखिए, देखने में डर लगेगा, करने में नहीं लगेगा, इसलिए ध्यान दीजिए। थोड़ा इजी बना सकते हैं तो बना दीजिए। जैसे 4 से कटेगा कि नहीं? 4 से कैसे काटेंगे? अच्छा चलिए, जैसे भी काटेंगे, चलिए काट दिया 4 से, ठीक है। 3 से डिवाइड करना है। 3 से डिवाइड करने में ध्यान दीजिए क्या आ रहा है। ये आ रहा है। या तो आप 47 and 2/3 लिखिए या 47.67 लिखिए, दोनों में जो अच्छा लगे, पर मेरे ख्याल से ये लिखना ज्यादा बेहतर है।
क्यों क्यों क्यों? आप बोलिएगा इतनी सावधानी से क्यों किए, ये तो अप्रोक्सीमेशन है। करना पड़ेगा क्योंकि हमें क्वेश्चन मार्क निकालना है जो कि इसका स्क्वायर होगा। और स्क्वायर कैसे निकालते हैं, कैसे निकालते हैं? देखिए पहले मैं निकाल डालता हूं, फिर बात करूंगा कैसे। सबसे पहले बोलूंगा 47 स्क्वायर क्या होता है? हाफ ऑफ द बेस -3 44 2209। ये तो पूरा पूरा हमें आता है। और उसके बाद हम लोग बोलते हैं प्लस 2ab, ऐसे 4/3 मतलब 1 एंड 1/3 माने ये। बस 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 बस। ये कितना हुआ? 63 72 2272 2272 आया। अभी 2272 बोलिए 70 बोलिए, कुछ फर्क नहीं पड़ता, थोड़ा दो चार इधर उधर होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। 2272 के आसपास कौन सा है? तो 22 22 23 2255 है। दिस इज द आंसर। सुनिए मैं बताता हूं यहां आपको कहां दिक्कत हुई होगी। यहां तक तो ठीक है, 12 इंटू क्वेश्चन मार्क इज इक्वल टू दिस, 12 से डिवाइड किया तो ये आया। अब थोड़ा रुकिए, मैं इसे दिखाता हूं। ऊपर समझ चुके हैं, मिटा देता हूं। हुआ क्या असल में? ये हुआ क्या, ये वाला हुआ क्या? ये हमने कुछ नहीं किया, a प्लस बी होल स्क्वायर किया। a प्लस बी होल स्क्वायर क्या होता है? a स्क्वायर प्लस 2ab। अब प्लस बी स्क्वायर छोड़ दीजिए, वो हमारे काम का नहीं है। 2/3 का स्क्वायर करने से क्या आएगा? 1 भी नहीं आएगा, कोई काम का नहीं है। हमने 47 स्क्वायर निकाला, वो तो हमें आता है, बेस मेथड है। हाफ ऑफ द बेस मेथड बेसिक कैलकुलेशन में कर चुके हैं, वो है। वो अगर नहीं आता हो तो 2ab शेप में a और b शेप में b स्क्वायर, 2ab a स्क्वायर शेप में 47 का स्क्वायर निकालना जानते हैं आप, जो पहले हो चुका। तो आप 47 स्क्वायर कर लेंगे। इसके बाद 2ab, इसका कैलकुलेशन कैसे किया सुन लीजिए। पहले हमने किया 2 इंटू 2/3 4/3। 4/3 का मतलब 1 माने 47 एंड 1/3 47 का 1/3 16 होगा कि नहीं? लगभग में 16 48 16 दिस 4/3 को क्या लिखेंगे? 1 एंड 1/3, इसी को ना मल्टीप्लाई करना है 47/3 ऐसे ऐसे ऐसे। मेरे ख्याल से अब समझ में आ गया होगा। ठीक है, ये हमारा पहला क्वेश्चन था, बहुत सुंदर क्वेश्चन था। इसमें आपको सीखने के लिए मिला होगा, और ऐसे ही क्वेश्चंस आगे भी हैं। हर क्वेश्चन में आप कुछ न कुछ सीखेंगे। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन में देखिए क्या लिखा हुआ है। इसे मैं लिख देता हूं 143 इंटू 28 प्लस 1420 इज इक्वल टू निकालना है। देखिए ऑप्शन 6700 69 70 100 ऐसे करके है, नजदीक है, नजदीक है। इसमें दिक्कत क्या है जानते हैं? समझिए, इस क्वेश्चन सीखने का है। 5 में से 1 आता है। ये डिवीजन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम ये इनटू में है। इनटू ना हो गया, प्लस होता तो कोई दिक्कत ही नहीं है। 143 से काट देते, यानी 2 बार नहीं 3 बार काट देते, 2 बार काट देते, कुछ नहीं होता। सारा प्रॉब्लम इनटू का है। क्यों इनटू का है? 143 से मान लीजिए इसको काट दे, और मान लीजिए बोलेंगे 200 बार में काट दिया। अरे 200 बार में काट दिया मान लीजिए, तो इंटू 28 है कि नहीं? और मान लीजिए कि वो 199 बार में ही कटता था, तो 828 ज्यादा ले लिए कि नहीं? और मान लीजिए 190 टाइम्स में कटता था, तो 280 ज्यादा ले लिए कि नहीं? बी अलर्ट, बी अलर्ट। डिवीजन और इनटू होने पर अलर्ट रहिए, नहीं तो गलत हो जाएगा। क्या करेंगे? सोचेंगे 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 सोचेंगे। क्या सोचेंगे? देखिए इंटू 28 है ना, समझिए। सोचते हैं कि 143 का डबल करने से 286 होता है। डबल करने से 286 होता है। 2 टाइम्स करने से
200 टाइम्स अगर कर देंगे तो क्या इतना ना होगा? काश कि यहां पर 286 होता तो 200 टाइम्स में काट ना देते, लेकिन नहीं है। क्या है क्या है क्या है? 174 ज्यादा है, तो क्या हम इसे ऐसे 174 बाय 143 into 28 लिख सकते हैं कि नहीं? बताइए। देखिए, ये टेढ़ा मेढ़ा देख के डरिए नहीं। क्यों? क्योंकि मैंने अभी लिखा ही है ना, कुछ किया नहीं ना है। करना पड़ेगा तब ना आप डरिएगा। अभी करने के बारे में मैं बात ही नहीं कर रहा। मैं कह रहा हूं 200 टाइम्स होने से इतना होता ना। अगर इससे एक 143 लेस है तो 1 लेस होगा कि नहीं? 199 टाइम्स। लेकिन ये कितना कम है? 176 लेस है। तो 176 बाय 143 लेस हुआ कि नहीं? लेस हुआ कि नहीं? ये लेस हुआ कि नहीं? जल्दी बोलिए। ये लिखने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, और करने में करना ही क्या है? करना ही क्या है? 28 into 200 तो 5600 होता है ना? बोलिए बोलिए बोलिए। ये वाला तो हो गया। कहने का मतलब 200 into 28 हो गए। मेन पार्ट था। और ये वाला जो पार्ट है 174 by 143 into 28, ये तो रफली करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि यहां माइनस प्लस है ना, इनटू नहीं है ना। उसी इनटू को तोड़ने के लिए तो पैदा हुआ है। कैसे? अरे 143 यहां है, यहां भी 143 होता तो 1 नहीं हो जाता? 28 का 28 नहीं हो जाता? अरे थोड़ा ज्यादा है ना, 31 ज्यादा है ना, 20% ज्यादा है ना, 20% 6 ज्यादा है ना। 38 and 6 नहीं समझे? इससे कितना ज्यादा है? 31 इसका क्या है? 20%। कहने का मतलब इसका वैल्यू हुआ 1.2 into 28। अरे 1 माने 28, अब 0.2 माने 20% का मतलब 6 34 को लेस कर दीजिए। करते हैं ना, रोकिए ना, करते हैं ना। क्या आएगा? ये तो समझ चुके हैं ना? रुकिए मैं बताता हूं। ये तो समझ चुके हैं। ये क्या आया? ये मुझे बताइए, हम लोग अभी तक क्या किए हैं? हमारे पास आया है 5600, हमारे पास आया है -34, हमारे पास है प्लस 1420। हम लोग पहले ही बोलते हैं 5600 and 1400 मींस 7000, और 7000 में ये 20 है ना, 34 हटा दीजिए तो 14 लेस होगा। 14 का कोई माने नहीं है 7000 आंसर। 20 है ना, यहाँ लेस होगा तो 14 लेस होगा ना। 14 इसको लेस करके 6, 9 और 8, 6 ये लिखने का कोई मतलब नहीं है। लिखना लिख दीजिए, उससे क्या होगा? ये 7000 आंसर होगा। देखिए 6900 नहीं होगा, 86 है। समझ में आ रहा है? ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन आइए। थर्ड क्या है? देखिए 4, 6, 2, 8 प्लस 7, 8, 4, 9 डिवाइडेड बाय 199.28 इंटू 4.98 इज इक्वल टू व्हाट? इसमें तो कुछ है ही नहीं। कैसे पता? मैं बोलूंगा 39, मैं बोलूंगा 23, ऐड कर दिया तो कितना आया? 62 इंटू 5 क्या होता है? 310 आंसर। 310 आंसर। 310 के आसपास कौन है? अप्रोक्सीमेशन है ना। देखिए थोड़ा डेसिमल छोड़े है ना। बोलेगा सब कैसे हो गया? बताता हूं कैसे हो गया। 4, 6, 2, 8 प्लस 7, 8, 4, 9 इसको 200 से डिवाइड कीजिए। 199.28 को 200 बोल दिए। बोले पहले 100 से डिवाइड कर देते हैं ना, और 2 से डिवाइड कर दीजिए। 2 से क्या डिवाइड करें? 39 छोड़ देते हैं, इग्नोर। 2 से क्या डिवाइड करें? 23। This is 62 into 4.98 means 5. 10 माने क्या होता है? 620। तो 5 माने क्या होता है? 310 आंसर।
समझ में आ गया? इसके बाद आई 3 के बाद 4th नंबर क्वेश्चन। 4th नंबर क्वेश्चन देखिए, 78494 minus 12,501 minus 28,992 plus 246 is equal to what? ये हमारा सवाल है। मैं इसे फिर एक बार लिखता हूं क्योंकि इसे अलग तरह से बनाया जाना है। देखिए, इसे यदि 8 हम लोग दे दें तो कितना सुंदर 29,000 हो जाएगा, बताइए तो। अगर कहीं से 8 दे दें, इस कहीं से 8 दे दें, ये 1 का कोई वैल्यू नहीं है, छोड़िए ना, 8 दे दें, ये माइनस है ना, इसको 8 दे दें, अरे 6 इसको दे दीजिए ना, हो गया। 8 और 6 तो सेम ही होता है ना, यहाँ तो कोई अंतर नहीं है, अप्रॉक्सीमेशन है। ये क्या हो गया 500, अरे काहे का 500, हटाइए ना 500। 29,000 को 29,000 और यहां पर 12,000, 29,000 और 12,000 दोनों सेम साइन है। 29,000 और 12,000 कितना हुआ 41,000। 12,000 1 इसको दे दिए 30 और 11 41,000, यहां से 41,000 हटा दीजिए 37,000 और क्या बचा, तो कुछ बचा ही नहीं। 37,246 या 45 या 48 क्या फर्क पड़ता है। 37,250 इज आंसर। बोले समझ में आ रहा है कि नहीं? हमने इसको 8 दे दिया, इसको माइनस साइन है ना, दोनों को इंक्रीज कर सकते हैं, दोनों को डिक्रीज कर सकते हैं। इसको 8 दे दिया, इसको 6 दे दिया, माइनस 8 और 6 सेम ही है। 29,000 और ये हो गया 500 को यहां हटा दिया, 29,000 एंड 12,000 हो गया 41,000 को 78,000 में लेस कर दिया, 37,246। बस बस बस, ठीक है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, फिफ्थ नंबर है 91.48% of 489 divided by 12.89 plus 834.23 is equal to what? फिर से मैं एक बार लिखता हूं, 91.48% of 489 divided by 12.89 plus 834 क्या होगा? यही तो है, 0.23 छोड़िए, प्लस माइनस है ना। कैसे बनाते हैं मालूम? कैसे बनाते हैं मालूम? 12 से डिवाइड कर रहे हैं ना, 12 नहीं 13 है, 13 से इसको डिवाइड कर दीजिए, 13×91 और 100 माने ये, और 7 बचे 35, खत्म। 35 and 834, roughly 870 is the answer। नहीं समझे? इधर आइए, परसेंटेज का मतलब बाई 100 का मतलब डिवाइडेड बाय 12.89, इसका मतलब डिवाइडेड बाय 13, इसका मतलब 13 7 जा 91, ये 7 into 5 बोलिए ना, 35 बोलिए ना, 834 and 35, 869 70 एक ही बात है। समझ में आया? ये था हमारा फिफ्थ नंबर क्वेश्चन। इसके बाद आई सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन। 469 स्क्वायर रूट ऑफ 50 डिवाइडेड बाय 5.01 into 20.98 plus 783 is equal to what? ये हमारा सवाल है। आइए, सबसे पहले हम क्या देखते हैं कि ये रूट 50 जो है वो 25 into 2 है, और 25 का 5 आया, 5 और 5 कैंसिल, नहीं समझे? अरे इसका मतलब है 5√2 और इसका मतलब है 5 और इसका मतलब है 21 और प्लस 783 है, ये 5 इज कैंसल्ड। जल्दी बोलिए,
√2 का वैल्यू होता है 1.414। 1.414 इंटू 21 है ना, ये नहीं रहता तो कोई बात ही नहीं है। क्या करें 1.414 मतलब 141% ले लेते हैं इसका। 1 माने वही, लेकिन अभी आपको अलर्ट रहना पड़ेगा क्योंकि इंटू 21 है, गलत हो जाएगा। हालांकि डिस्टेंस है 9,000, 14,000, 18,000, यहाँ नजदीक है 19,000 है, यहाँ नजदीक है। तो यहां पर 21 से मल्टीप्लाई होना है तो आपको अलर्ट रहना पड़ेगा। तो 1 मतलब वही, 41%, 10% माने 47 समझ लीजिए, 47 समझ लीजिए। आगे भी 1% इग्नोर कीजिए, 50 बोल दीजिए, 50 बोल दीजिए। 40% है, 10% 46.9, 47 होता, थोड़ा बढ़ा के 50 बोल दीजिए। 50 है तो 40% कितना हुआ? 200 हुआ, 200 हुआ, 200 बोल दीजिए। थोड़ा सा ज्यादा बढ़ गया और 21 इंटू में है, इसलिए ध्यान रखना है। 7 है ना, 3 इंटू 4 12 ज्यादा हो गया, तो दरअसल क्या हुआ? 12 है। 12 ज्यादा हो गया ना, तो 12 को यहां घटा, नहीं ये सुंदर नंबर है। 12 या 10 को यहां घटा देते हैं, यहां 10 लेस करेंगे तो क्या होगा? 59। ये क्या हो जाएगा? 659 इंटू 21। इंटू 21 कैसे करेंगे? ये जो 659 है ना, इसको 20 से कर देते हैं, फिर बोलते हैं अरे 10 से कर देते हैं, फिर डबल कर देंगे तो 20 से हो जाएगा। 65 इंटू 2 क्या होता है? 131, क्योंकि उधर से 1 आएगा। और फिर 1 माने अगेन 659। अब और कुछ करना नहीं है, ऐड क्या करेंगे? ऐसे ही करेंगे कि क्या आता है, देखिए क्या आता है 13,000, इसको बोलिए 700, इसको बोलिए 800 और इसको बोलिए 800। 1600 मतलब 13,000 तो था ही, और 1600 तो 14,600। 14,600, दिस इज द आंसर। सिंप्लीफिकेशन है, सही ढंग से कैलकुलेशन करना जरूरी है, ठीक है। इसके बाद आइए 7th नंबर क्वेश्चन। 7th नंबर में क्या है, यही बना देता हूं। आइए, 24% ऑफ दिस मैंने 834, तो 25% तो हम लोग जानते हैं ना, 1/4 होता है। किसका? 834 है, अरे 36 बोलिए ना, चलेगा। 800 का 1/4 क्या होता है? 200, और 36 का 9, 209 हुआ भाई, 209 हुआ। फिर बोलेंगे अरे 1% कम था ना, 8 कम था ना, तो ठीक है 8 हट गया ना, 200 हुआ, 8 9 देखिए बात हट गया, खत्म हो गया। अब देखिए 12 39 को लेस कर दीजिए, 12 मतलब 60 और 39 लेस कर दिए तो बचा 50, 60 50, 60 50, 6070 is the answer। 6070 6050 था। और यहां पर क्या है, पहले से जो आया हुआ था, हम लोग जो निकाले थे 200, पहले से जो आया हुआ था 200 था, तो ये हुआ 6250। यहां जो हम लोग निकाले हुए थे 209 था ना, 209 जिसमें 9 काट दिए थे तो 200 था ना, 200 एंड दिस 6250 इज द आंसर, यानी 6260 इज द आंसर। ये समझ में आया? ठीक है, देखिए ऐसे करते हैं, 39 लेस हुआ तो 50 और 12 लेस हुआ तो 60, 6050 है ना जी, यहाँ 2200 था ना, 6250 हुआ ना, 6250 हुआ ना। 8 नंबर क्या लिखा हुआ है? 7829 इंटू 29.40 माइनस 4.95% माने 5% ऑफ 2893, ठीक है, इज इक्वल टू व्हाट माइनस 1000 है, व्हाट माइनस 1000 है। इधर आइए देखिए, इसका मेन पार्ट क्या है, ये वाला, इसको पहले सॉल्व कर लेते हैं। इसको कैसे सॉल्व करें, इधर आइए समझिए पहले। 7829 इंटू 29.40 है, अरे 0.4 छोड़िए ना, 40% है, बाद में ले लेंगे।
29 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। 29 से क्या करते हैं, 30 से कर लीजिए ना, बाद में फिर 1 यानी 7829 वापस कर देंगे। फिर बोले 30 से कर लेते हैं, ठीक, अरे पहले 3 से कर लीजिए ना, बाद में 0 बैठा दीजिएगा। तो मूल बात क्या होगी, इसको 3 से मल्टीप्लाई करना, इसको 29 3 जा 87, 78 3 जा 75, 3 जा तो 225 होता है, 3 into 3 9। यहाँ अप्रोक्सीमेशन नहीं कर सकते, आगे बात बहुत कैलकुलेशन है, यहाँ पर ठीक ठीक करना पड़ेगा। 75 3 जा 225 and 9, 225 and 9 234। 3 से करने से ये हुआ, 30 से करने से ये हुआ, 30 नहीं 29 है तो 7829 हटाइए, 7829 को हटाइए, पहले इसमें से हटाइए 29 लेस हुआ, 30 लेस हुआ तो 40 बचा, ये लेस हुआ तो 227 बचा, इतना 1000। 29 से हमने कर दिया, बाकी क्या है 40%, 10% क्या है 783 है, इसको 4 से मल्टीप्लाई कीजिए, अरे ऐसे कीजिए ना, 800 माइनस 17, ये हुआ 3200 माइनस 68 माइनस 70 और 40 एक ही बात है, यहां पर कोई फर्क नहीं पड़ता, 70 को 40 को हटा दीजिए आप, ए से लेस कर देते हैं, और 3200 आया ना, 3200 आया ना, ठीक है। माइनस क्या है 5%, 5% क्या होगा 140 या 145, 145 लेस करना है, 200 लेस कर दीजिए ना, एक ही बात है। यहाँ 100 में मार्जिन नहीं है, 1000 में है, 1000 में है, और 1000 यहाँ है, ये आंसर है 231,000 आंसर, 231,000 इज आंसर। बोलिए समझ में आया, ये 8 नंबर था। इसके बाद 9th नंबर देखिए, 438, यहाँ तो लिखा हुआ है 49 माइनस, इसको हम बोलते हैं नहीं, ये तो मेन पार्ट है, देखिए प्लस 224% ऑफ 42, ये तो है ना, सुनिए, ये तो प्लस माइनस से, इसको रहने दीजिए, ये इसको कैसे करें, सुनिए बी अलर्ट। सबसे पहला पार्ट है 29 से 114 को मल्टीप्लाई करना, 114 से 29 को मल्टीप्लाई करना, 30 से कर देते हैं ना, बाद में एक 114 हटा देंगे, तो 114 से 30 को कर देते हैं, 30 को करते हैं, 3 को कर दीजिए ना पहले, तो 342, 0 दे दिया तो 30 से हो गया, और उसमें से एक 114 हटा दिया, 114 हटा दिया, एक 114 हटा दिया, ठीक है, तो 3306। ये क्या हुआ, 29 से 114 को मल्टीप्लाई किया, और ये 0.48 का मतलब होता है 50%, मतलब 15, और इधर से 13% का मतलब होता है करीब 12, यही आया। इस समझ लीजिए कितना हुआ, कुछ भी 30 बोल दीजिए, उसमें कुछ फर्क नहीं पड़ता, 30 बोल दीजिए, मतलब 3330 समझ लीजिए, ये लेस होना है, तो 3330 लेस होना है, तो आपको तो पता है, ये तो खत्म हो गया, ये तो 500 बचा ना करीब, उसका कोई वैल्यू नहीं है, 20 लिखिए ना भाई, देखिए 40,500 कुछ बचा हुआ है, 40,500 बचा हुआ है, ये लेस कर चुके हैं, और ये क्या आता है, इसको लेस करेंगे तो 200% माने डबल 84, 24% माने हाँ, मतलब 1/4 समझ लीजिए, करीब 42 का 1/4 बोलिए 10। कहने का मतलब ये हुआ कि ये 94 को ऐड कर दीजिए, 40,600 बोले ना, करीब 40,600 हो या 40,500 हो, यहाँ एक ही बात है, 42,000, 38,000, 45,000, 30,000। बोलिए, ये अप्रॉक्सीमेशन समझ में आया? अप्रॉक्सीमेशन का जो लंबा बड़ा प्लेलिस्ट है, उसमें वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस पहले से मौजूद हैं, ये भी बहुत अच्छे क्वेश्चंस थे, इनसे आपका कॉन्फिडेंस आगे बढ़ा होगा। ऑल द बेस्ट।